हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू चन्ना किचन। आज हम बनाने वाले हैं बाजरे के आटे का खीपला। इसे पीने से आपको सर्दी जुकाम में आराम मिलेगा और जब भी कभी हमें बुखार आता है तब खाना खाने की इच्छा नहीं होती है, तब ये खीपला रात को सोते टाइम गरम गरम पी के सोए, जिससे आपको आराम मिलेगा। फ्रेंड्स, ये बहुत ही पुराना और देसी इलाज है सर्दी जुकाम मिटाने का। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं बाजरे के आटे का खीपला। सबसे पहले भगोने में हम 1 गिलास पानी डालेंगे। अब इसमें 2 चम्मच बाजरे का आटा डालेंगे। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। इसमें बिल्कुल भी गांठें नहीं रही है। अब इसे हम गैस पे रख देंगे और गैस की फ्लेम को मीडियम पे रख के इसे पकाएंगे। लगातार इसे ऐसे हिलाते रहना है। अब इसमें सेंधा नमक मिलाएंगे और काली मिर्च। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सेंधा नमक का यूज कर सकते हैं। अब इसमें 1 चुटकी रेगुलर यूज वाला नमक मिला देंगे। हमें इसे 2-3 मिनट तक मीडियम आंच पे पकाना है। देखिए, ये बिल्कुल ऐसा बनना चाहिए, ज्यादा पतला नहीं बनना चाहिए। ये बन गया है। अब इसे हम बर्तन में छान के निकाल लेंगे। बाजरे का खीपला बनके तैयार है। आप इसे गरम गरम पिए। थैंक यू।